Hello students, I hope you all are doing well, and in this video I am going to explain your class 12th Flamingo lesson number 5 Indigo. The link for the part 1, that is the line by line explanation series, is in the description box students. So before going through this video, I hope that you already have gone through the part 1 of this video. So without any further ado, let's start. In consequence, Gandhi received a summons to appear in the court next day. So as a result, when Gandhiji refused to obey the laws of the Britishers, so in that result he received a summons, that a call to appear in the court next day. All night Gandhi remained awake, and all night before appearing to the court, all night he remained awake, and he telegraphed Rajendra Prasad to come from Bihar with influential friends, and he through the telegraph he gave message to Rajendra Prasad that he should have to come from Bihar with some of his influential friends. He sent instructions to ashram. He sent instruction to the ashram, Sabarmati ashram, and he wired a full report to the viceroy. Okay, that what has happened in Champaran on that day. Morning found the town of Champaran black with peasants, and that morning the Champaran town was full with the peasant, that is the farmer, and they did not know Gandhi record in South Africa, and the peasants of Champaran didn't know, Motihari didn't know about the Gandhi's record in South Africa. वो गांधी जी के रिकॉर्ड के बारे में नहीं जानते थे. They had merely heard that a Gandhi who wanted to help them was in trouble with the authorities, and they have just heard that a person, Mahatma, who wanted to help them was in trouble with the authority. He had some tension with the authority. Their spontaneous demonstration in thousands around the courthouse was the beginning of their liberation from fear of the British. And when they heard that a person who has come from the another part of India and was helping them, and he has a trouble with the authority, then they eventually just made a demonstration. प्रदर्शन को करना शुरू कर दिया हजारों की संख्या में कोर्ट के बाहर, और वही कहीं ना कहीं ब्रिटिश डर की मुक्ति की एक शुरुआत थी स्टूडेंट्स. सो द ऑफिशियल फेल्ट पावरलेस विदाउट गांधी कोऑपरेशन. तो उस दिन क्या हुआ कि जो ऑफिशियल्स थे, जो सरकारी अधिकारी थे, वो गांधी जी के कोऑपरेशन के बिना पावरलेस फील कर लेते. He helped them regulate the crowd. Gandhi ji helped them to regulate the crowd, to disperse the crowd, and he was polite and friendly. And he was very much polite and friendly. He was giving them concrete proof that their might hit her to dreado, and dread unquestioned could be challenged by the Indians. और कहीं ना कहीं वो एक प्रूफ था. गांधी जी बार बार जो क्राउड को रेगुलेट कर रहे थे, जो भीड़ को नियंत्रित कर रहे थे स्टूडेंट, तो उनको ये लगा कि कहीं ना कहीं ये एक तरीके से जो शक्ति दिखाते थे, जो अब तक वो लोगों को डराते थे, लोग उन पर क्वेश्चन नहीं करते थे, वो कहीं ना कहीं इंडियंस अब चैलेंज करना शुरू कर देंगे. द गवर्नमेंट वॉज बैफल्ड. गवर्नमेंट कहीं ना कहीं घबराई हुई थी स्टूडेंट्स. सो द प्रोसिक्यूटर रिक्वेस्टेड जज टू पोस्टपोन द ट्रायल. तो जो सरकारी वकील था, उसने जज से अपील किया कि जो ये ट्रायल है, जो कार्रवाई है, इसको पोस्टपोन कर दे, इसको आगे के लिए बढ़ा दे. अपेरेंटली द अथॉरिटीज विश टू कंसल्ट देयर सुपीरियर. ये साफ साफ दिख रहा था कि जो सरकार थी, जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे, वो अपने हायर ऑफिशियल से कुछ कंसल्ट करना चाहते थे कि इस केस में क्या करें, क्योंकि इससे पहले ऐसा कभी कुछ हुआ नहीं था. सो गांधी प्रोटेस्टेड अगेंस्ट द डिले. लेकिन गांधी जी ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई. ही रेड ए स्टेटमेंट प्लीडिंग गिल्टी. उन्होंने एक स्टेटमेंट पढ़ा जिसमें वो गिल्टी की याचना कर रहे थे. एंड ही वॉज इन्वॉल्व. वो बता रहे थे कि वो इन्वॉल्व हैं, कहीं ना कहीं वो बता रहे थे चीज़ें, अपनी गलतियाँ भी बताए. ही टोल्ड द कोर्ट. उन्हें कोर्ट को बताया कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटी. कहीं ना कहीं कर्तव्य का एक तरह से विरोधाभास है. ऑन द वन हैंड, एक तरफ क्या है, नॉट टू सेट अ बैड एग्जाम्पल ऑफ अ लॉ ब्रेकर. वो ये नहीं दिखाना चाहते दुनिया को कि वो कानून तोड़ने वाले हैं. एंड ऑन द अदर हैंड, और दूसरी तरफ, टू रेंडर ह्यूमैनिटेरियन एंड नेशनल सर्विस. वो अपना जो मानवीय और जो देश की सेवा का काम है वो भी करेंगे. फॉर विच ही हैड कम, जिसके लिए वो आए हुए हैं. ही डिसरिगार्डेड द ऑर्डर टू लीव. तो इसलिए वहाँ से जाने का जो ऑर्डर है उसको मना कर दिया. नॉट फॉर द रिस्पेक्ट ऑफ द लॉफुल अथॉरिटी, बट इन द ओबीडियंस टू द लॉ ऑफ द बींग द वॉइस ऑफ कॉन्सिक्वेंस. ना ही केवल जो शासन था उसके कानूनी कार्रवाई के लिए, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये काम ये भी किया कि जो उनकी अंतरात्मा थी वो काफ़ी उसकी आवाज़ सुनना चाहते थे, वो उसकी आवाज़ पर गए. उसकी आवाज़ का मतलब कि टू गिव सर्विस टू द पीपल्स ऑफ द कंट्री. एंड ही हैज़ द पेनल्टी ड्यू. और उन्होंने कहा कि जो भी अगर पेनल्टी भरनी है वो मुझे बताइए. द मैजिस्ट्रेट अनाउंस दैट ही वुड प्रोनाउंस द सेंटेंस आफ्टर टू आवर रिसेस एंड आस्क गांधी जी टू फर्निश द बेल इन दोज 120 मिनट्स. तो जो मजिस्ट्रेट थे, जो जज थे, उन्होंने ये कहा कि जो जजमेंट होगा वो 2 घंटे बाद सुनाएंगे. तब तक गांधी जी से कहा कि आप 1-2 घंटों के अंदर अपनी जो बेल की, जो रिहाई की जो कार्रवाई है, उसके लिए आगे काम करें. गांधी रिफ्यूज. गांधी जी मना कर दिया. जज रिलीज हिम विदाउट बेल. गांधी जी ने देखो मना किया स्टूडेंट, तब भी जो जज ने हार मानकर उनको बिना बेल के
मतलब बिना रिक्वेस्ट पेपर के उनको वहाँ से आज़ाद कर दिया। व्हेन द कोर्ट रिकन्विन्ड द गांधी जी सेड दैट ही वुड नॉट डिलीवर द जजमेंट फॉर सेवरल डेज। मीनवाइल ही अलाउड गांधी टू रिमेन एट द लिबर्टी। तो जैसे ही कोर्ट रिकन्विन्ड कोर्ट वापस आए तो जज ने ये कहा कि हु डिड नॉट डिलीवर द जजमेंट फॉर सेवरल डे। वो कई दिनों तक ही जजमेंट को सेवरल उसने जिसने जो जज थे उन्होंने जजमेंट नहीं दिया। मीनवाइल ही अलाउड गांधी टू रिमेन एट लिबर्टी। जज ने भले ही जजमेंट नहीं दिया उस पर्टिकुलर लैंड लॉट्स और शेयर क्रॉपर्स का जो इशू था, जो पेमेंट का इशू था, इंडिगो की फार्मिंग से रिलेटेड इशू था, उस पर जजमेंट तो नहीं दिया, लेकिन गांधी जी को रिलीज कर दिया। ठीक है ना, गांधी जी को गिरफ्तार नहीं किया गया, ही वॉज फ्री। राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना मजरूल हक एंड सेवरल अदर प्रोमिनेंट लॉयर्स हैव अराइव्ड फ्रॉम बिहार एंड वेयर दिस। राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू एंड मौलाना मजरूल हक, ये बहुत फेमस लॉयर थे जो कि बिहार से आए थे। दे कन्फर्ड विद गांधी, ओके, देवर विद द गांधी एंड वट वुड दे इफ यू वॉज सेंटेंस टू प्रिजन। गांधी से बात हुई कि अगर वो क्या करेंगे कि अगर उनको जेल हो जाएगी। गांधी जी ने उनसे पूछा वाई द सीनियर लॉयर रिप्लाइड दे हैड कम टू एडवाइज एंड हेल्प डैम। तो एक क्योंकि सीनियर लॉयर ने ये कहा, वहाँ पर जवाब दिया क्योंकि कहीं ना कहीं वो उनकी मदद के लिए वो कर रहे हैं, उनको एडवाइस आए, उनको एडवाइस देने आए उनकी मदद करने के लिए गांधी जी के लिए। एंड इफ़ ही वेंट बैक टू देर देयर वुड बी नो बडी एडवाइस एंड दे विल वुड गो होम। उन्होंने कहा कि अगर वो गांधी जी जेल चले जाएंगे तो अब उनको किसी को एडवाइस देना नहीं पड़ेगा, तो सारे के सारे वकील भी अपने अपने घर को चले जाएंगे। व्हाट अबाउट द इनजस्टिस टू द शेयर क्रॉपर्स, गांधी डिमांडेड। गांधी जी ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा सारे लॉयर से कि क्या होगा जो ये शेयर क्रॉपर्स हैं, जो बटाईदार हैं, जो किसान हैं, इनने जो जो अन्याय हुआ उनका क्या हुआ। द लॉयर्स विथड्रू टू कंसल्ट। इस बात पर बोलने से लॉयर कुछ नहीं बोले। राजेंद्र प्रसाद है रिकॉर्डेड द अपशॉट ऑफ देयर कंसल्टेशन। और यहाँ पे जो राजेंद्र प्रसाद थे उन्होंने कहीं ना कहीं ये उस बात को देखा कि क्या उन लोगों का विचार विमर्श हुआ उन लॉयर्स के बीच में, जब गांधी जी ने क्वेश्चन उन सबके सामने पुट अप कर दिया। तो उन्होंने देखो क्या सोचा सारे लॉयर्स ने गांधी जी के इस क्वेश्चन के बाद से, जब उनको लगा कि एक आदमी हमसे ऐसा अपने लोगों के लिए बात कर रहा है, तो उनके क्या सोचते हैं देखना गांधी जी, हाउ गांधी जी चेंज द थॉट प्रोसेस। सो दे थॉट अमंग देमसेल्फ दैट गांधी वॉज टोटली अ स्ट्रेंजर। उन्होंने अब एक दूसरे के बीच में सोचा, जब वो बातें कर रहे थे इस बारे में, जब गांधी जी ने क्वेश्चन पूछा तो उन्होंने कहा कि गांधी एक जो कि बिल्कुल स्ट्रेंजर हैं, जो यहाँ के रहने वाले भी नहीं, इस स्टेट के भी रहने वाले नहीं है, येट ही वॉज प्रिपेयर टू गो टू द प्रिजन फॉर द सेक ऑफ द पीजेंट। लेकिन तब भी वो तैयार हैं उन किसानों की भलाई के लिए जेल जाने के लिए। इफ दे ऑन द अदर हैंड बीइंग नॉट ओनली द रेजिडेंट ऑफ द एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट बट ऑल्सो दोज हु हैव क्लेम टू हैव सर्व दिस पीजेंट शुड गो टू होम, इट वुड बी शेमफुल डिजर्शन। सो उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं हम तो पास के जिले के हैं, हम तो पास के डिस्ट्रिक्ट के, हमारे सटे हुए जिलों के हैं, और हम लोगों को तो यहाँ पर सर्व भी करना है, इन पीजेंट्स की सेवा करनी है, मतलब लॉ में जो कानूनी कार्रवाई में इनकी मदद करनी है, ठीक है ना। तो ये कह रहे कि अगर हम जाते भी हैं तो कहीं ना कहीं ये हमारे लिए बहुत ही लज्जा की बात होगी। दे अकॉर्डिंगली वेंट बैक टू गांधी एंड टोल्ड हिम दे वर रेडी टू फॉलो हिम इनटू द जेल। तो वो क्रम वाइज गांधी जी के पास जाते हैं और वहाँ जाने के बाद गांधी जी से बताते हैं कि वो उनके साथ जेल जाएंगे। द बैटल ऑफ चंपारण इज वॉन। ये सुनते ही गांधी जी ने कहा कि चंपारण की जो लड़ाई है हम वो जीत चुके हैं। देखो स्टूडेंट कैसे गांधी जी ने परसुएट किया लोगों को, कैसे गांधी जी ने एक सही लोगों के अंदर आपसी सद्भाव, आपसी तालमेल का भावना उन्होंने जगाया। हाउ ही जस्ट एबल टू किंडल द सेंस ऑफ कोऑपरेशन, द सेंस ऑफ एम्पैथी अमंग ऑल द पीपल्स। सो देन ही टुक अ पीस ऑफ पेपर एंड डिवाइडेड द ग्रुप इनटू पेयर्स एंड पुट डाउन द ऑर्डर इन विच ईच पेयर वाज टू कोट द अरेस्ट। और क्या हुआ स्टूडेंट्स, फिर गांधी जी ने एक पीस ऑफ पेपर लिया और उस ग्रुप इनटू पेयर्स और फिर उन सारे को बाटा जो पेपर थे जो भी, एंड पुट डाउन द ऑर्डर इन विच द ईच पेयर वॉज कोर्ट अरेस्ट। और क्या हुआ कि जो पेपर था, जो अरेस्ट का जो पेपर था, उसको नीचे रख दिया, फाड़ दिया, मतलब उसको रिजेक्ट कर दिया। सेवरल डेज लेटर गांधी रिसीव्ड अ रिटन कम्युनिकेशन फ्रॉम द मजिस्ट्रेट इनफॉर्मिंग हिम दैट द लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ द प्रोविंस हैड ऑर्डर द केस टू बी ड्रॉप्ड। और कुछ दिन बाद गांधी जी को एक रिटन लेटर मिला जिसमें कि जो मजिस्ट्रेट ने उनको इन्फॉर्म किया था कि उस प्रांत के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उन्होंने ऑर्डर किया कि इस केस को हटा दिया जाए, इस केस को ख़त्म किया जाए। सिविल डिसोबीडियंस हैड क्राइम द फर्स्ट टाइम इन मॉडर्न इंडिया। पहली बार इंडिया में जब लोग संगठित हुए, एकत्रित हुए, तो पहली बार ब्रिटिशर्स के खिलाफ जीते थे, क्योंकि इससे पहले जितनी बार भी ब्रिटिशर्स के खिलाफ खड़े हुए लोग, बहुत कम ही केसेस में, अधिकतर केसेस में हारी मिली है बहुत से केसेस में। गांधी एंड द लॉयर्स नाउ प्रोसीडेड टू कंडक्ट अ फार फ्लंग इंक्वायरी इनटू द ग्रीवेंसेज ऑफ द फार्मर। तो गांधी जी और जो लॉयर थे अब वो क्या कहा कि दूर दूर गए, जाके जो एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट थे वहाँ के फार्मर से जाकर मिले, उनकी क्वेरी देखी, उनके कष्टों को समझा। डिपोजिशंस बाय अबाउट 10,000 पीजेंट्स वर रिटन डाउन। और लगभग 10,000 किसानों की जो व्यथाएं थी, जो कंप्लेंट्स थी, उसको लिखा गया।
नोट्स मेड्स ऑन दियर एविडेंस, और जो कि सबूत थे उस पर नोट्स बनाए गए, डॉक्यूमेंट्स वर कलेक्टेड, सबूत के तौर पर डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट किए गए, द होल एरिया थ्रॉब्ड विद द एक्टिविटी ऑफ द इन्वेस्टिगेटर, पूरा का पूरा एरिया ऐसा लगता था कि कहीं ना कहीं जो जाट प्रदान करने वाले थे, ओके, एंड द वेहमेंट प्रोटेस्ट ऑफ द लैंडलॉर्ड्स, पूरा का पूरा जो स्टूडेंट्स जो एरिया था वो ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं जो लैंडलॉर्ड्स थे, जो जमींदार थे, वो ये विरोध कर रहे थे। जब भी गांधी जी के लोग जाके वहाँ पर जो भी सर्वे कर रहे थे, कुछ भी कर रहे थे, तो वहाँ के लोग जो लोग थे, जो लैंडलॉर्ड्स थे, वो विरोध कर रहे थे। इन जून गांधी जी वॉज समन्स टू सर एडवर्ड गेट, जून में गांधी जी को किसके पास बुलाया गया, सर एडवर्ड गेट द लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो कि चंपारण जो डिस्ट्रिक्ट था वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। बिफोर ही वेंट, वो गए, सो ही मेट लीडिंग एसोसिएट्स, उनसे मिलने से पहले लॉयर से जाके मिले, एंड अगेन लैंड डिटेल प्लान फॉर सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इफ यू शुड नॉट रिटेन, और इन्होंने को पता था कि अगर वहाँ जाएंगे तो पक्का है कि उनको अरेस्ट भी किया जा सकता है। सो उन्होंने डिटेल प्लान बना लिया था कि अगर वो जेल जाएंगे तो क्या क्या करना है। देखो कितना विजन होता है, एक लीडर थे स्टूडेंट। अब यहाँ पर शुरुआत हुई थी एक तरीके से। गांधी हैड फोर प्रोट्रैक्टेड इंटरव्यूज विद द लेफ्टिनेंट गवर्नर, हु वॉज एज अ रिजल्ट अपॉइंटेड एन ऑफिशियल कमीशन ऑफ इंक्वायरी इन टू द इंडिगो शेयर क्रॉफर्स। तो गांधी जी का क्या हुआ कि चार लगभग मीटिंग्स हुई, छोटी सी मीटिंग्स हुई, और उसमें गांधी जो ऑफिशियल उन्होंने जो लेफ्टिनेंट गवर्नर उन्होंने ये ऑर्डर दिया कि एक कमीशन बनाया जाए, एक आयोग बनाया जाए जो शेयर क्रॉपर्स की प्रॉब्लम्स की जाँच पड़ताल करे। द कमीशन कंसिस्टेड ऑफ लैंडलॉर्ड्स, जो आयोग था उसमें कौन कौन थे, जमींदार थे, सरकारी ऑफिशियल्स थे, एंड गांधी जी एज द सोल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीजेंट्स, और सिर्फ गांधी जी थे जो कि किसानों की अगुवाई कर रहे थे। गांधी रिमेंड इन चंपारण फॉर एन इशियल अनइंटरप्टेड पीरियड ऑफ 7 months। शुरुआत में जब गांधी जी चंपारण गए तो बिना कहीं गए हुए 7 महीने तक चंपारण रुके, एंड देन अगेन सेवरल शॉर्टर विजिट्स, और उसके बाद से कुछ बीच बीच में विजिट्स करते थे, कभी और जाते थे तो फिर आते थे। द विजिट अंडरटेकन कैजुअली ऑन द एंटायरली ऑफ द अनलेटर्ड पीजेंट्स इन द एक्सपेक्टेशन दैट इट वुड लास्ट अ फ्यू डे ऑक्यूपाइड ऑलमोस्ट गांधीज लाइफ। ये कहीं ना कहीं जो विजिट्स थे, ये कहीं ना कहीं लगा तो पहले कि आया जाएगा कभी, ऐसे ही जाएगा, हो जाएगा तुरंत, लेकिन ये धीरे धीरे जो ये था कि तुरंत इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, लेकिन इट टुक अराउंड ईयर, एक साल तक का समय लग गया स्टूडेंट्स। द ऑफिशियल इंक्वायरी असेंबल्ड अ क्रशिंग माउंटेन ऑफ एविडेंस अंडर द बिग प्लांटर्स, एंड व्हेन दे सॉ दिस दे एग्रीड। और जो ऑफिशियल इंक्वायरी हुई उसने काफ़ी जो सबूत इकट्ठा किए, वो इतने सबूत थे कि जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स थे उनके खिलाफ एक बहुत अच्छा पुख्ता सबूत था, और वो सभी लोग एग्री भी हुए इन प्रिंसिपल टू मेक रिफंड टू द प्रिंसिपल, बट हाउ मच मस्ट बी पे दे आस्क्ड गांधी जी। अब उनको लगा कि हाँ उनका जो काम है वो गलत था, तो उनको ये बात लग गई, तो उन्होंने कहा कि हम क्या पेनल्टी दें, हम क्या कितना पे करें, गांधी जी से पूछते हैं। सो दे थॉट ही वुड डिमांड रिपेमेंट इन फुल द मनी विच दे हैड इलीगली डिसाइडफुली एग्जॉटेड फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स। तो जितने भी लैंडलॉर्ड्स थे, जो बड़े जमींदार थे, उनको ये लगा कि गांधी जी पूरा का पूरा अमाउंट मांगेंगे, जैसे कि उन्होंने जो किसानदार थे, जो शेयर क्रॉपर थे, जबरदस्ती का उनसे उगाही करी थी उस पैसे की। ही आस्क्ड ओनली 50%। लेकिन सरप्राइज ये था कि गांधी जी ने पूरा अमाउंट नहीं मांगा, सिर्फ 50% मांगा उन्होंने। देयर ही सीन एडमेंट, ऐसा लग रहा था कि अडिग है, मतलब ऐसा नहीं लगता कि 50% ही अब लिया जाएगा। राइट्स रेवरेंट जे जी हॉज, ये लिखते हैं, एक चर्च था वहाँ पर, फादर जे जी हॉज, उन्होंने बताई ये बात। अ ब्रिटिश मिशनरी, एक ब्रिटिश चर्च के जो कि चंपारण में था, जो कि इन्होंने पूरा एपिसोड बहुत ध्यान से, इस चीज़ को, पूरी जो घटनाएं घट रही थी बहुत ध्यान से देखा, जब ये जिसमें लैंडलॉर्ड्स जब उनसे कहते हैं कि कितना पेनल्टी दिया जाए, तो गांधी जी ने कहा कि 50% और इससे नीचे वो जाने को तैयार नहीं थे। थिंकिंग प्रोबेबली दैट ही वुड नॉट गिव द वे, ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं अब इससे यहीं पर बात खत्म हो गई। द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द प्लांटर ऑफर रिफंड टू एक्सटेंट ऑफ 25%, लेकिन जो लैंडलॉर्ड का जो रिप्रेजेंटेटिव था, जो अगुवाई कर रहा था, उसने ये कहा कि हम 25% तक का दे पाएंगे। एंड हिज टू इज अमेजमेंट, और वो हैरान हुआ कि गांधी जी ने उसकी बात को मान लिया, और उन्होंने कहा कि जो गतिरोध था, जो कहीं ना कहीं डेडलॉक जो होता है, गतिरोध होता है स्टूडेंट, उसे ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से पूरी चीज़ें हो रही थी, ख़त्म कर दिया। गांधी जी एग्री हो गए 25% की बात पे जो लैंडलॉर्ड्स कह रहे थे। एंड दिस सेटलमेंट वॉज एडॉप्टेड यूनानिमसली बाय द कमीशन, और ये जब बात कही गई 25% वाली, तो जो आयोग था, जो जांच दल बना हुआ था, उसने इस बात को पूरा मान लिया। गांधी जी एक्सप्लेन दैट द अमाउंट ऑफ द रिफंड वॉज लेस इंपॉर्टेंट एंड द फैक्ट दैट द लैंडलॉर्ड हैड बीन ऑब्लाइज टू सरेंडर द पार्ट ऑफ द मनी एंड विथ इट द पार्ट ऑफ देयर प्रेस्टेज। गांधी जी के लिए ये ज़्यादा मतलब नहीं था कि जो लैंडलॉर्ड थे वो कितना रिफंड कर रहे हैं, उससे ज़्यादा ये जरूरी था कि जो लैंडलॉर्ड थे वो कहीं ना कहीं अपनी मनी को सरेंडर तो कर ही रहे हैं थोड़ा सा, लेकिन उससे साथ साथ अपनी जो शान और शौकत थी उसको भी कहीं ना कहीं वो अब नीचे रखे।
Therefore, as far as the peasants were concerned, जहाँ तक किसानों की बात है, the plantations have behaved as landlords above the law. कहीं ना कहीं जो landlord, जो planters थे, जो बड़े बड़े जो जमींदार थे, वो अपने आप को कानून से ऊपर मानते थे. Now the peasant saw that he had rights and defenders. तो अब किसानों को लगता था कि कहीं ना कहीं उनके भी अधिकार हैं और उनके अधिकारों की रक्षा करने वाला भी कोई है. So he learned courage. तो कहीं ना कहीं जो किसान था उसने भी कहीं ना कहीं हिम्मत सीखी. इवन जस्टिफाइड गांधी जी पोजिशन, ये इवेंट जस्टिफाइड जो घटनाएं हुई गांधी जी की पोजिशन को काफ़ी सही से जस्टिफाई करती हैं, तर्कसंगत साबित करती हैं. विद इन अ फ्यू डेज द ब्रिटिश प्लांटर्स अबैंडन्ड देयर एस्टेट्स. कुछ दिन बाद जो ब्रिटिश प्लांटर्स थे, जो बड़े जमींदार थे, वो उस जगह को चले गए छोड़कर. विच रिवर्टेड टू द पीजेंट्स इंडिगो शेयर क्रॉपी डिस्टर्बेंस. और जो जमीन थी वो दोबारा से किसानों के पास चली गई और उसके बाद से इंडिगो शेयर क्रॉपिंग जो थी, इंडिगो की जो खेती थी, नील की खेती थी, वो भी धीरे धीरे वहाँ से गायब होना शुरू हुई. गांधी जी नेवर कंटेंट हिमसेल्फ विद द लार्ज पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सॉल्यूशन. गांधी जी कभी इस बात के लिए नहीं देखते थे कि राजनीतिक या फिर आर्थिक तौर के बड़े सॉल्यूशंस निकलें. वो क्या करते थे, गांधी जी की क्या नज़रिया था, तो ही सॉ द कल्चरल एंड द सोशल बैकवर्डनेस इन द चंपारण विलेज एंड वॉन्टेड टू समथिंग अबाउट इट इमीडिएटली. गांधी जी ने वहाँ क्या देखा कि यहाँ पर देखा कि जो सोसाइटी थी चंपारण की, वो काफ़ी बैकवर्ड थी, तो उनको लगा कि तुरंत इसके लिए कुछ ना कुछ किया जाना चाहिए. ही अपील टीचर्स, उन्होंने वहाँ टीचर्स से अपील्स करी. महादेव देसाई एंड नरहरी पारिक, टू यंग मैन हु हैड जस्ट जॉइन गांधी एज डिसेबल्ड एंड देयर वाइफ्स वॉलंटियर फॉर वर्क्स. तो दो जो थे महादेव देसाई और नरहरी पारिक, जिन्होंने अभी अभी गांधी जी को शिष्य के गुरु के गुरु माना और उनको शिष्य की तरह ज्वाइन किया, तो उनकी जो वाइफ्स और ये दोनों लोग थे, उन लोगों ने कहा कि हम काम करने के लिए तैयार हैं. सेवरल वर्क मोर वर्क केम फ्रॉम बॉम्बे, और भी कई लोग आए बॉम्बे से, पूना से, और भी अलग अलग इंडिया के पार्ट से. सो देवदास, गांधी जी के जो सबसे छोटे बेटे थे, वो भी आश्रम में आए, और गांधी जी की जो वाइफ थी मिसेस कस्तूरबा गांधी, वो भी आईं. प्राइमरी स्कूल्स ओपन किए गए, 6 प्राइमरी स्कूल्स, एंड कस्तूरबा बाई ने जो आश्रम में थे, उन्होंने पर्सनल हाइजीन्स के बारे में भी उन्होंने वहाँ पर बताया. कम्युनिटी सैनिटेशन, मतलब कि क्या स्टूडेंट्स, कम्युनिटी सैनिटेशन का मतलब जो शौचालय होते हैं कम्युनिटीज़ वाले, उसके बारे में, बाहर ना जाने की, जो स्वच्छ भारत मिशन है स्टूडेंट्स. कहीं ना कहीं आप सोचिए कि 1917 में ही गांधी जी और उनकी जो वाइफ थी, इस चीज़ के बारे में उन लोगों ने पहले ही इमेजिन किया था कि कहीं ना कहीं जो एनवायरनमेंट है हमारे आसपास का, वो सही होना चाहिए. हेल्थ कंडीशंस वर मिजरेबल, जो हेल्थ कंडीशन इन चंपारण में वो बहुत दयनीय थी. गांधी जी गॉट अ डॉक्टर टू वॉलंटियर इज सर्विस फॉर 6 मंथ. गांधी जी को एक डॉक्टर मिल गए थे जो कि कहीं ना कहीं 6 महीने तक के लिए काम करने के लिए तैयार थे. फ्री सर्विस, 3 मेडिसिन अवेलेबल हुई वहाँ पर. कौन कौन सी डिटेल याद रखना, कैस्टर ऑयल, क्यूनाइन एंड सल्फर ऑइंटमेंट. एक तेल होता है कैस्टर ऑयल, क्यूनाइन एक मलेरिया ट्रीटमेंट के लिए काम आने वाली दवाई है, एंड सल्फर ऑइंटमेंट सल्फर की मरहम. सो एनीबडी हु शोड अ कोटेड टंग, अगर किसी के भी टंग में कोई बीमारी होती थी तो उसको कैस्टर ऑयल दिया जाता था. अगर किसी को मलेरिया होता था तो उसे क्यूनाइन दिया जाता था कैस्टर ऑयल के साथ. और अगर किसी के स्किन में इरप्शन होती थी, एलर्जी होती थी, तो उसको ऑइंटमेंट मरहम और साथ ही साथ सल्फर का जो मरहम होता था वो और कैस्टर ऑयल दिया जाता था. गांधी जी नोटिस द फिल्थी स्टेट्स ऑफ वुमेन क्लॉथ. गांधी जी ने ये भी नोटिस किया कि जो वहाँ की औरतें थी उनके कपड़े काफ़ी ख़राब थे, काफ़ी डर्टी थे. ही आस्क्ड कस्तूरबा, गांधी जी ने कस्तूरबा से कहा कि उस औरतों से जाके वो पूछें. एक औरत ने कस्तूरबा को अपने झोपड़ी में लेकर गई कस्तूरबा जी को, और वहाँ पर उन्होंने दिखाया कि सिर्फ देर इज़ नो बॉक्स, अलमारी में कोई भी बॉक्स नहीं है, ऐसे बॉक्स नहीं थे जहाँ पर कपड़े रखे जा सकें. सो द साड़ी, उस औरत ने कहा कि जो मैंने पहनी हुई है वही सिर्फ एक साड़ी मेरे पास है. ड्यूरिंग हिस लॉन्ग स्टे इन चंपारण, चंपारण में लंबे समय तक टिकने से गांधी जी ने कहीं ना कहीं जो वहाँ से ही अपने आश्रम पर नज़र रख रहे थे, वो समय समय पर इंस्ट्रक्शन भेजते थे चिट्ठियों के जरिए, अपने फाइनेंशियल अकाउंट के बारे में पूछते थे. एक बार तो उन्होंने लिखा कि वहाँ के जो रेजिडेंट थे, इट वॉज टाइम टू फिल हिज ओल्ड लेटरिन ट्रेंचेस. वंस ही रोड टू द रेजिडेंट्स, वहाँ के जो रेजिडेंट्स थे, मतलब यहाँ से स्टूडेंट्स क्या कहते थे कि जो रेजिडेंट थे, रहने वाले लोग थे, उन्होंने ये कहा कि जो ओल्ड की लेटरिन के ट्रेंचेस, जो टॉयलेट्स की जो नालियाँ थी, उसको क्या करा जाए, अब चेंज करके नए ट्रेंचेस बनाए जाए, जिससे कि जो स्मेल है वो अब ख़त्म हो. देखो यहाँ पर सफाई के बारे में बताया उन्होंने. ओके, तो जो चंपारण एपिसोड वॉज अ टर्निंग पॉइंट इन गांधीज लाइफ, जो चंपारण का जो एपिसोड था वो गांधी जी के जीवन में एक टर्निंग पॉइंट था. वट आई डिड ही एक्सप्लेन्ड वॉज अ वेरी ऑर्डिनरी थिंग, गांधी जी कहते कि मैंने क्या करा वो बहुत साधारण चीज़ थी. मैंने ये कहा कि हमारे देश में ब्रिटिशर्स हम पर ऑर्डर नहीं चला सकते हैं. बट गांधी चंपारण डिड नॉट बिगिन एज एन एक्ट ऑफ डिफेंस, इट ग्रू आउट एन अटेम्प्ट टू एलिवेट द डिस्ट्रेस ऑफ द लार्ज नंबर ऑफ पीजेंट्स.
चंपारण ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि सिर्फ वहाँ पर हम ब्रिटिश का विरोध कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ उसने सबसे अच्छा काम किया चंपारण के एपिसोड में। क्या हुआ कि जो पुअर पीजेंट्स थे, जो पुअर किसान थे, अब उनकी आवाज़ के लिए उनकी बात रख सकती थी, वो जो अपने जो संघर्ष कर रहे थे, जो परेशानी थी, वो अब उसको खुल के बोल सकते थे। वो कहीं ना कहीं गांधी जी का पैटर्न था, जिसमें कि पॉलिटिक्स थी वो प्रैक्टिकल डे टू डे प्रॉब्लम्स जो होती थी लोगों की उससे जुड़ी हुई थी। वो कहीं ना कहीं ही वॉज नॉट अ लॉयल्टी टू एब्स्ट्रैक्शन, इट वॉज लॉयल्टी टू द लिविंग्स। वो कहीं ना कहीं बड़ी बड़ी बातों की तरफ लॉयल्टी नहीं थी, वो ज़्यादातर जो चीज़ें करते थे वो मानवता के लिए करते थे। इन एवरी थिंग गांधी जी डेड मोर एवर ही ट्राई टू मोल्ड अ न्यू इंडिया। जो भी चीज़ गांधी जी ने किया वो नए भारत के निर्माण में किया, ऐसा भारत के निर्माण में सोचा कि अपने पैरों पर खड़ा हो सके और वो आज़ाद रहे। अर्ली इन द चंपारण एक्शन, चार्ल्स फ्रीरिर एंड्रयू द इंग्लिश पैसिफिस्ट हु हैड बिकम अ डिवोटेड फॉलोअर गांधी। एक चंपारण के जो उससे पहले चार्ल्स फ्रीरिर एंड्रयू नाम के जो इंग्लिश पैसिफिस्ट थे, वो जो कि गांधी जी के बाद में बहुत अच्छे फॉलोअर बन गए, केम टू बिड गांधी फेयरवेल, गांधी जी को अलविदा कहने आए बिफोर गोइंग टू टूर ऑफ ड्यूटी टू फिजी आइलैंड। फिजी आइलैंड एक देश है, वहाँ पर जाने से पहले वो गांधी जी से मिलने आए। गांधी जी के जो लॉयर्स फ्रेंड थे उनको लगा कि कहीं ना कहीं एंड्रयूज के लिए गुड आइडिया है चंपारण में रुकना, जिससे कि कहीं ना कहीं लोगों को लगे कि एंड्रयू वॉज विलिंग इफ गांधी इज एग्रीड, लोगों को लगे कि एक ब्रिटिशर्स भी गांधी जी के साथ है, गांधी जी का फॉलोअर्स है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर समझना कि एंड्रयू नाम का एक पर्सन थे, वो आए गांधी जी को काफ़ी मानते थे, तो वो फिजी जाने वाले थे, उससे पहले गांधी जी को मिलने आए, तो गांधी जी के जो साथ के लोग जो लॉयर्स थे उनको ये लगा कि एंड्रयू रहेंगे तो लोगों को लगेगा कहीं ना कहीं कि वो ब्रिटिशर भी उनके साथ हैं, और कहीं ना कहीं देखो गांधी जी की विचारधारा से ब्रिटिशर भी प्रभावित हैं। बट गांधी जी ने इस बात को पूरा विरोध किया, उन्होंने कहा यू थिंक दैट इन दिस अनइक्वल फाइट इट वुड बी हेल्पफुल इफ हैव एन इंग्लिश मैन ऑन आवर साइड। उन्होंने कहा कि इस फाइट में क्या हमारे को, क्या आप लोगों को लगता है कि जो अंग्रेज एक हमारे साथ रहे तो उस समय को फ़ायदा होने वाला होगा, ये कहीं ना कहीं हमारे दिलों के अंदर कमजोरी को दिखाता है। द कॉज इज जस्ट एंड यू रिलाई अपॉन योर सेल्फ टू विन द बैटल, कहीं ना कहीं जो भी कारण है वो हमारी वजह से है, हमारे लिए है, तो हमको खुद उसकी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। बहुत अच्छी बात है स्टूडेंट, यू शुड नॉट ब्रेक सी का प्रॉप, हमको चीज़ों को नहीं ढूंढना चाहिए, मिस्टर एंड्रयू जैसे लोगों को नहीं ढूंढना चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ एक अंग्रेज है। इस बात को लेकर हमारी लड़ाई हम खुद लड़ेंगे। ही हैड रीड अवर माइंड्स, राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि उन्होंने हमारे माइंड दिमाग को सही से पढ़ लिया, उन्होंने इसके बाद में हमको कोई जवाब नहीं था। गांधी जी का यही तरीका था लोगों को सिखाने का, आत्मनिर्भर का तरीका कैसे सिखाते थे, सो सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भर, इंडिया से इंडिपेंडेंट, भारत की आज़ादी, और एंड हेल्प टू शेयर क्रॉपर्स, और जो फार्मर्स उनकी मदद, सब कहीं ना कहीं लास्ट में जुड़े। कहीं ना कहीं ये दिखाया कि जो कोऑपरेशन होता है, इक्वालिटी होती है, वो सब चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं स्टूडेंट्स। सो वॉच दिस वीडियो 2 or 3 times एंड आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।